बस हमदर्दी तारा लुट गया भाइयों, कल इस काला बछड़ा का हेड फल के कारण इसकी डेथ होगी। कल ही भाई काला दुजनपुरिया का था। यो रेस में लेकर जा रहे थे पंजाब में। 14वां नंबर बनाया था बछड़ा ने। बहुत लाडला बछड़ा था भाई का। अब तो भगवान तो यही प्रार्थना कर सकते हैं कि भगवान इसकी आत्मा को शांति दे।